जा बेटा, आदि को हॉस्टल से लेकर आ। कल से उसके वेकेशन शुरू हो रहे। कभी यादों में आऊं, कभी ख्वाबों में आऊं, कभी यादों में आऊं, कभी ख्वाबों में आऊं, तेरी पलकों की साए में आकर झिलमिलाऊं। मैं वो खुशबू नहीं जो हवा में खो जाऊं, हवा भी चल रही है मगर तू ही नहीं है। फिजारों की बनी है कहानी कह रही है। मुझे जितना भुलाओ मैं उतना याद आऊं। जो तुम न मिलती होता ही क्या ढूंढ लाने को। जो तुम न मिलती होता ही क्या ढूंढ लाने को। जो तुम न होती होता ही क्या हार जाने को। मेरी अमानत हो तुम, मेरी मोहब्बत हो तुम, तुम्हें कैसे मैं भुलाऊं। तू आसमां मेरा जहां लगे मुझे, तू रास्तों की मंजिलें लगे मुझे। तू ही मेरी चांदनी वो रातों को जो हल्की सी जले। तू ही मेरी शामों सहर जो मेरे संग चले। हवा भी चल रही है मगर तू ही नहीं है। फिजारों की बनी है कहानी कह रही है। मुझे जितना भुलाओ मैं उतना याद आऊं। आदि कहीं दिखाई नहीं दे रहा है, आप उसे बुला देंगी प्लीज? आदि तो शायद अपनी मॉम के साथ चला गया, लेकिन लगेज यहीं भूल गया। मॉम के साथ? ऐसे कैसे हो सकता है? उन्हें तो कैंसर था, कुछ दिन पहले शी पास्ट अवे।
माँ कहीं नहीं गई, वो यहीं है हमारे आसपास, हमारे दिल के करीब। कभी यादों में आओ, कभी ख्वाबों में आओ, कभी यादों में आओ, कभी ख्वाबों में आओ, तेरी पलकों के साए में आकर झिलमिलाओ। जा बेटा, आदि को हॉस्टल से लेकर आ। कल से उसके वेकेशन शुरू हो रहे। कभी यादों में आऊं, कभी ख्वाबों में आऊं, कभी यादों में आऊं, कभी ख्वाबों में आऊं, तेरी पलकों के